Hello class 8, welcome to our channel, and we are doing our chapter number 1 of history book. And basically we have covered the basic things, that the meaning of history and how the dates are important for us. Okay, these things we have covered in the previous video, and today we are going to do that which dates are important. So yes, again the thing is, dates, and history is all about the dates. Abhi isko hum proof nahin kar paaye hain. So yes, dates are important, no doubt, but which dates are important here? So again, same thing aa jaati hai, that some events, to particular years, particular dates pe hue, those dates are important. Like one of the example is given here, that Governor General of India, jo first Governor General thi, that was Warren Hastings, and the last Viceroy was Lord Mountbatten. These dates were the important dates for us. Why? Because these were the important incident that time. Which time we are talking about here? The time when the Britishers ruled the India. Jab unhone India mein rule kiya, that was the time period. एंड इस टाइम पीरियड में वही इंसिडेंट्स हमें इम्पॉर्टेंट लगेंगे जो हिस्टोरियंस ने हमें दिए. एंड किसके प्रस्पेक्टिव से आपको लगता है हिस्ट्री लिखी गई होगी? डेफिनेटली फ्रॉम द विच प्रस्पेक्टिव? ब्रिटिश प्रस्पेक्टिव. वाई? बिकॉज अब जनरल लोगों की थॉट्स एंड चीज़ों के बारे में नहीं लिखेंगे. ऑल दोज डेट्स वर इम्पॉर्टेंट. जब कोई इस्टेब्लिशमेंट हुआ, कोई नई रिक्रूटमेंट हुई, जनरल गवर्नर्स आए, कोई पॉलिसीज को स्टार्ट किया गया, सो ईच एंड एवरीथिंग रिलेटेड टू ब्रिटिश, तो ब्रिटिशर्स से रिलेटेड जो भी इवेंट्स हुए, ऑल दोज डेट्स वर इम्पॉर्टेंट इन दिस चैप्टर. एंड अगेन द रीजन इज बिकॉज उस टाइम पे जो रूलिंग पावर था आपके पास, दैट वॉज ब्रिटिश ओनली. तभी हम उन्हीं के प्रस्पेक्टिव से, उन्हीं के नजरिए से बात कर रहे हैं. बट हियर अगर हम उस जगह पे खड़े होके, उस टाइम पीरियड, टाइम फ्रेम में खड़े होके हम इस चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं कि आप ब्रिटिश की साइड से नहीं, आप सामने जिस तरह पे बहुत सारे डिफरेंट ग्रुप्स वहाँ एग्जिस्ट कर रहे होंगे, डिफरेंट क्लासेस एग्जिस्ट कर रही होंगी इंडियन सोसाइटी में, उनके लिए कुछ डिफरेंट टाइम फ्रेम्स रहे होंगे, डिफरेंट प्रस्पेक्टिव्स रहे होंगे, बट दोज थिंग्स वर नॉट रिकॉर्डेड बाय देम. Only those policies and those activities were recorded which were totally related to the Britishers. So those dates were important. Okay, now the thing is that why we are dividing the history. History ko likhna, padhna ya story ki tarah samajhna, but we have to divide into chapters. What is the reason behind that? Kya reason ho sakte hain ki hum usko डिवाइड करेंगे? तो सिमिलरली यू कैन सी द हाइलाइटेड पार्ट, दैट ईच, अगर हम हिस्ट्री का कोई पर्टिकुलर इवेंट उठाते हैं, सपोज द नेशनल मूवमेंट और द पूरा ब्रिटिश जर्नी जो इंडिया में रही, तो हम हर एक एपिसोड को अलग अलग चैप्टर्स में अगर डिवाइड करते हैं, अलग अलग पॉलिसीज को डिवाइड करते हैं, तो डेफिनेटली एक चैप्टर दूसरे चैप्टर से इंटरकनेक्टेड होगा. दैट इज द रीजन दैट ईच, इट इज गिव ईच चैप्टर some coherence, means the interrelation between each other, and कुछ ना कुछ sense create होगी एक chapter के बाद दूसरे chapter की. Second thing, we divide history because पूरा process है और हमें उनमें से कुछ events को देखना है जो कि important होंगे. सारे events को देखना is not an easy task. Okay, then अब ये हम history हम British history पढ़ रहे हैं. We are स्टडिंग आर मॉडर्न हिस्ट्री है जो कि पूरा ब्रिटिश टाइम पीरियड से है. सो टोटली रिवॉल्व अराउंड द ब्रिटिश गवर्नर जनरल्स, एंड वन ऑफ द ब्रिटिश गवर्नर जनरल इज गिवन इन योर एनसीईआरटी बुक, दैट इज वॉरेन हेस्टिंग्स, जो कि फर्स्ट गवर्नर जनरल थे, एंड दैट वॉज द टाइम पीरियड इज 1773. दिस वॉज द ईयर वेन वॉरेन हेस्टिंग बिकम द फर्स्ट गवर्नर जनरल. Okay, so here we completed that why the dates are important, which dates are important, and when we write history or a story, we divide it into chapters. Okay, now the next topic is
how do we periodize? Periodize means when we divide something into different parts, into different periods. Okay, similarly, when we talk about our classes or our system, then we divide like first period hai, to wo half an hour ka hai ya 40 minutes ka hai, second period, to humne usko divide kar diya. Reason being ki aap us particular periods mein kuch different pad sake. Okay, so here हिस्ट्री को भी डिवाइड किया जा रहा है इन डिफरेंट पीरियड्स हियर, सो रीजन अगेन, ताकि आप उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम की कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़े. अगर मैंने कहा कि हमारे पास थ्री डिफरेंट हमने कैटेगरीज करी हैं हिस्ट्री की, फर्स्ट वन इज मॉडर्न, सॉरी एंशियंट, देन मिडिवल एंड मॉडर्न, तो क्यों डिवाइड किया होगा? जस्ट बिकॉज कुछ ऐसे सेम कैरेक्टरिस्टिक्स फर्स्ट पीरियड में हुए जो दूसरे में नहीं होंगे. जब चेंजेस आने स्टार्ट किए हुए तो हमने उसको डिफरेंट कैटेगरी में डाल दिया, और जब सेकेंड पीरियड से भी चेंजेस आने स्टार्ट हुए तो हमने उसको थर्ड कैटेगरी में डाल दिया. दैट इज व्हाई वी आर डिवाइडिंग हियर. तो फीचर्स के बेसिस पे, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे वी डिवाइड हिस्ट्री. ओके, एंड टू मेक सम कुछ ईजियर उसको करने के लिए हम हिस्ट्री को डिवाइड कर रहे हैं. एंड देन हिस्ट्री हमें क्या प्रेजेंट कर रहा है? इट रिफ्लेक्ट आर आइडियाज अबाउट द पास्ट, कि लोगों की थिंकिंग कैसी थी. और अगेन हम किसको पढ़ रहे हैं? हम फिर से पढ़ रहे हैं ब्रिटिश हिस्ट्री, तो हमें डेफिनेटली वही प्रेस्पेक्टिव, वही एक ओवरलुक, वही एक थिंकिंग नजर में आएगी हिस्ट्री में जो ब्रिटिशर्स प्रेजेंट करना चाहते थे. ओके, बट हियर द पॉइंट इज हु डिवाइडेड, हु पीरियडाइज्ड द इंडिया, किसने डिवाइड किया इंडियन हिस्ट्री को? तो हियर वन वेरी रिनाउंड पर्सन दैट वाज अ स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट एंड पॉलिटिकल फिलोसोफर नेम्ड जेम्स मिल, 1817 में जिन्होंने इंडिया को एक थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया उनकी हिस्ट्री को बेसिकली. एंड द नेम ऑफ द बुक वाज अ हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया एंड विच वाज डिवाइडेड इनटू थ्री पीरियड्स, हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश. ओके, नाउ इसको बहुत वाइडली एक्सेप्टेंस तो मिली उस टाइम पे. क्यों मिली वाइडली एक्सेप्टेंस? अगेन ब्रिटिशर्स का टाइम पीरियड है एंड स्कॉटलैंड, स्कॉटिश एक इकोनॉमिस्ट ने बुक लिख दिया एंड उसमें हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया की बात हो रही है, तो एवरीथिंग वॉज एक्सेप्टेड दैट टाइम. बट कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई, लोगों ने इसको वाइडली एक्सेप्ट, जो जनरल अगर लोगों की बात करें तो इट वॉज नॉट एक्सेप्टेड बाई एवरी वन, बिकॉज हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश एंड बाकी रेस्ट ऑफ द कास्ट, रेस्ट ऑफ द रिलीजन्स, ये लोग कहाँ गए? नो आइडिया. सो दिस वॉज अ सम ड्रॉबैक्स जो इस डिवीजन में हुआ. हियर जेम्स मिल ने जब उसको डिवाइड किया तो क्या रीजन था हिस्ट्री को पढ़ने का और डिवाइड करने का? जेम्स थॉट दैट एशियन सोसाइटीज लाइक इंडिया वॉज नॉट वेरी सिविल सोसाइटी फॉर देम. उनको लगता था यूरोपियन कंट्रीज ही सबसे बेस्ट हैं एंड इंडिया को और ज़्यादा सिविल होने की, समझ रखने की ज़रूरत होनी चाहिए एंड ओनली द यूरोपियंस उनको टीच कर सकते हैं, उनको सिखा सकते हैं. तो उनको लगता था कि जितने भी मुस्लिम्स एंड हिंदूज डेस्पोट्स हैं रूल द कंट्री, यानी इनको नहीं आता कि हाउ टू रन द कंट्री, इनको कंट्री को कैसे चलाया जाए, बिकॉज दे वर जस्ट डिपेंडेंट, दे वर जस्ट एंगेज इन द सुपरस्टिशियस थिंग्स एंड बहुत रिलीजियस डिसबिलीव्स हैं. तो इस तरीके से सोसाइटी को हम सिविल नहीं थी अकॉर्डिंग टू जेम्स मिल. तो उसको सिविल बनाने का वन ऑफ द वे कि आपको ब्रिटिशर्स को इन पे रूल करना ही है, तभी सिर्फ आपकी जो इंडिया है वो सिविल हो सकती है, प्रोग्रेस कर सकती है. सो दीज ऑल थिंग्स बेसिकली जो किसने दिए पॉइंट्स, जेम्स मिल ने. अकॉर्डिंग टू हिम इंडिया वॉज नॉट सिविल कंट्री एंड ओनली द ब्रिटिशर्स जो है उनको सिविल बना सकते हैं, एजुकेटेड बना सकते हैं. इवन ही सजेस्टेड कि ब्रिटिशर्स को और इंडिया के टेरिटरीज को कॉन्क्वायर कर लेना चाहिए, देन ओनली द इंडियन पीपल एनलाइटनमेंट एंड दे बिकेम वेरी हैप्पी कि हमें ब्रिटिशर्स ने रूल किया, बिकॉज विदाउट ब्रिटिशर्स वो प्रोग्रेस नहीं कर सकते. ये किसने दिए सारे पॉइंट्स 8th क्लास? ऑल दीज थिंग्स एंड ऑल दीज पॉइंट्स वर गिवन बाय जेम्स मिल, जिन्होंने इंडिया को, इंडियन हिस्ट्री को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया.
Thank you so much. This is all about for today's lecture. Next topic we will cover in the next video. Thank you.